Okay, so we'll be doing application of ICT in research. This is there in your paper 1, and in your paper 1 related with research, there will be I think 6 to 8 questions at least. And when we talk about ICT, these questions related with ICT will be there in your TGT exams, PGT, KVS, NVS, CTET, UPTET, any of the exam questions related with ICT can come. When we talk about ICT, basically the full form of ICT is Information and Communication Technology. We don't find the word computer in this full form. But questions will be related with computers because we are talking about technology. Moving forward, what are the objectives for the research? Okay. First, to know the importance of computers. I hope I am audible enough. Let me check. Yes. Screen is visible and fine. So what are the objectives? First, to know the importance of computers, to know the meaning of ICT, to know the steps and process of research, because basically the point was, the lecture is on application of ICT in research. So we should know the step and process of research. Then, to know the application of ICT under various research processes. Then, we'll discuss important questions, and I'll directly take you to the websites where you can directly go for in future also for any of your queries to find the questions. First, we should know what are the importance of computers. First, they are used in daily life. We are using it every day for the personal use, official use, social purpose we are using it, for educational purpose we are using it, and for recreational use we are using it. These days, so it has been seen that people are, even television, they are using it less, and even the TV are smart. So of course they are equally related with computers, and they can be operated with keyboards also. So they are much similar to the computers. That's why we say them as a smart TV. Then, computers are not only sold in the markets at a large scale, but also transactions and records are maintained by the help of it in most of the field nowadays. That means we can say ke it's not like that. they are used for in the market itself. It's not only they are being sold, they are being used in the market also. You can see it usually in every shop. We can see computer is there where they are maintaining the bills and for billing purpose and for accountancy purpose also they are using it. Thus, we can say that the ability to use computer effectively has become essential part of everyone's education. So up till now we were thinking for the next generation, it's very important. Yes, they should be educated with the computers and all. But nowadays, those teachers who don't know computers, they also have to learn it. And without that, they are not able to teach what we have been seeing in the last 1.5 years. And it has redefined literacy to include the ability to use computers, not just be able to read and write. Just for a small job, people ask, do you know computers? It's not like that. Literacy is not only just read and write. Knowledge of computers is necessary in that. So computers, they are inevitable. We can't work without that. Coming to the next point, meaning of ICT. ICT stands for Information and Communication Technology. ICT is basically what it is. It is information holding tools. When we talk about information, they are information
handling tools. There are various sets or of equipments where application and services we are using to produce. We are using to produce anything, to produce information, to store the information, to process the information, to distribute and to exchange information. So to start with, we can say it is a tool where all set of it is a tool where information is kept. So we can say the memory card. Very small example is that memory card is also part of ICT where we are storing the information. Application and services, like information is being produced. So anyone can give example how information is produced? Storing we'll discuss later on. How information is being produced? इन्फॉर्मेशन कैसे प्रोड्यूस होता है? इन्फॉर्मेशन कैसे प्रोड्यूस हुआ? देखिए, यू कैन सी द स्क्रीन इट सेल्फ. आई एम शेयरिंग माई स्क्रीन वेयर पीपीटी इज देयर और आई एम कमिंग टू द फेसबुक. नाउ राइट नाउ आई एम ऑन फेसबुक लाइव पेज. तो मैं क्यों आ रही हूँ यहाँ पे? मुझे इन्फॉर्मेशन देखना है. वॉट एवर आई एम से यहाँ पे आई एम गेटिंग हाउ मेनी व्यूवर्स आर देयर, कमेंट्स आर देयर, रिएक्शंस, एवरीथिंग आई कैन सी एंड द कमेंट्स ऑल्सो. सो इट इज अ रिक्वेस्ट, प्लीज टाइप इन द कमेंट बॉक्स इफ यू आर नॉट ड्राइविंग, डू दैट. देन वी कैन स्टोर द इंफॉर्मेशन, वी कैन प्रोसेस इट. प्रोसेस वील डिस्कस वेन वी विल बी डिस्कसिंग द रिसर्च पार्ट स्पेसिफिकली. लेटर ऑन वी कैन डिस्ट्रीब्यूट एंड एक्सचेंज इन्फॉर्मेशन. लाइक दोज हु आर सीइंग, आप लोग को कैसे पता चला लेक्चर है? तो आपको कहीं से इन्फॉर्मेशन डिस्ट्रीब्यूट हुआ होगा और आप लोग उसको इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज करना चाहेंगे तो करेंगे. ओके अब जो पुराना आईसीटी था वो क्या होता था? रेडियो, टेलीविजन, टेलीफोन, टेप्स, कैसेट्स, वीडियोस, वीडियो कैसेट्स, ये चीज़ें आजकल बहुत कम यूज होती हैं. हाँ ऑफकोर्स जहाँ यूज होती है वहाँ पे इम्पोर्टेंट यूज है उसका, बट नॉट यूज अप टू दैट लेवल. वॉट इज न्यू आई सी टी? इट इंक्लूड्स कंप्यूटर्स, सेटेलाइट्स, वायरलेस टेक्नोलॉजी एंड द इंटरनेट. यूनेस्को इज डिफाइनिंग आई सी टी एज यूनेस्को इज डिफाइनिंग आई सी टी एज द साइंटिफिक, टेक्नोलॉजिकल एंड इंजीनियरिंग डिसिप्लिन्स एंड द मैनेजमेंट टेक्निक्स. बी स्पेसिफिक, सी द साइंटिफिक विच इज बेस्ड ऑन रूल्स एंड प्रिंसिपल्स. टेक्नोलॉजी कंप्यूटर वी कैन से, इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर की बात कर सकते हैं हम लोग, डिसिप्लिन्स एंड द मैनेजमेंट टेक्निक्स, उन सबको मैनेज करने की बात है. यूज टू हैंडल ट्रांसमिट इंफॉर्मेशन, टू हैंडल इट, ट्रांसमिट इट, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ मैन एंड मशीन्स, उसको आईसीटी बोला है. अकॉर्डिंग टू डिजिटल वीडियो टेक्निकल ग्लॉसरी, आईसीटी क्या है? आईसीटी इज अ कंप्यूटिंग एंड कम्युनिकेशन फैसिलिटीज, कंप्यूटिंग एंड कम्युनिकेशन फैसिलिटीज एंड फीचर्स दैट सपोर्ट टीचिंग, लर्निंग एंड अ रेंज ऑफ एक्टिविटीज इन एजुकेशन. IBM ग्लॉसरी क्या कहता है? ICT इज द यूज ऑफ कंप्यूटर बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम, ऐसा इंफॉर्मेशन सिस्टम जो कंप्यूटर से लिया गया है. एंड जो गॉसिप करते हैं लोग आजकल, वो भी लोग गॉसिप, उनका ICT भी आजकल व्हाट्सएप और इसी के थ्रू होता है, इंस्टा पे, इंस्टाग्राम हो गया, ठीक है, ट्वीट पे, तो बहुत हाई लेवल की चीज़ें होती है. तो कंप्यूटर बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम एंड कम्युनिकेशन सिस्टम फॉर वॉट पर्पज? टू ट्रांसमिट एंड स्टोर डाटा, एंड टू स्टोर द डाटा एंड द इंफॉर्मेशन. सो दीज वर इन नटशेल मीनिंग एंड फ्यू डेफिनेशन ऑफ ICT. मूविंग फॉरवर्ड, अब हमको क्या करना है? मैंने आपको कंप्यूटर्स के बारे में बताया, हमें इस पर जाना है कि रिसर्च में इसका क्या एप्लीकेशन है, कहाँ कहाँ यूज होता है रिसर्च में. तो हमने कंप्यूटर्स का इम्पोर्टेंस आपको बताया, ICT का मीनिंग डेफिनेशन बताया, ICT बेसिकली है क्या, ये सब एग्जाम्स में नहीं आएगा. एग्जाम्स में क्या आएगा वो आगे देखिए. आपको पता होना चाहिए स्टेप्स क्या होते हैं रिसर्च के,
लास्ट क्लास में आई हैव डिस्कस दिस थिंग्स. फर्स्ट वाज आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम. आप प्रॉब्लम पता लगाइए. रिसर्च प्रॉब्लम होती है, नॉन रिसर्च प्रॉब्लम होती है. रिव्यू रिव्यू लिटरेचर, लिटरेचर रिव्यू करिए. रिसर्च क्वेश्चंस, ऑब्जेक्टिव्स, हाइपोथेसिस बनाइए. स्टडी डिजाइन, मेथोडोलॉजी डिसाइड करिए. रिसर्च डिजाइन बनाइए. सैम्पल फाइनल करिए. डाटा कलेक्शन करिए. एंड प्रोसेसिंग एंड एनालाइजिंग डाटा. डाटा को प्रोसेसिंग एंड एनालिसिस करना है. देन रिपोर्ट राइटिंग. ये स्टेप्स थे रिसर्च प्रोसेस के. अब यहाँ पर कहाँ यूज होता है हमारे आईसीटी का. सबसे पहले आपको बता दें बेसिकली आईसीटी बेसिकली कहाँ कहाँ यूसेज में है. इट्स यूज इन इज देयर इन कम्युनिकेशन. आप देखेंगे कम्युनिकेशन क्या हो, कम्युनिकेशन क्या होता है. आई होप आई कैन गेट आंसर फॉर दिस थिंग. कम्युनिकेशन आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देते हैं. वॉट डू वी मीन बाय कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन रिफर्स टू ट्रांसमिट ऑफ इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन विथ फीडबैक. फीडबैक भी होना जरूरी है कि हाँ हमने समझा है. फाइन. तो आईसीटी की वजह से कम्युनिकेशन बहुत चेंज हो गया है. लेकिन हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, हम लोग रिसर्चर का कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं. रिसर्चर कैसे कम्युनिकेट कर सकता है किससे, अदर पार्टी से, और रिसर्चर से लोग कैसे कम्युनिकेट कर सकते हैं. देन सेकेंड इज इंफॉर्मेशन शेयरिंग. इंफॉर्मेशन शेयरिंग, आप इंफॉर्मेशन कितना क्विकली शेयर कर सकते हैं, इजीली शेयर कर सकते हैं अक्रॉस द ग्लोब. अब तो ग्लोब के बाहर भी इंफॉर्मेशन शेयर होती है, शेयर नहीं होती, इंफॉर्मेशन जाती है. ऑफकोर्स शेयर भी होती है. इफ समवन इज देयर अक्रॉस द आउटसाइड द ग्लोब तो वहाँ पे भी उनको इंफॉर्मेशन शेयर होगा. एंड द वे सेटेलाइट्स आर गिविंग इंफॉर्मेशन टू अस. देन नेक्स्ट इज सिमुलेशन. सिमुलेशन इज वर्चुअल लैब और रोबोटिक एक्सपेरिमेंट्स जो होते हैं, जो एक्चुअली में चीज़ नहीं है आपको दिखाई गई है. फाइन. आपको वो चीज़ बताई जा रही है कि ये चीज़ इस तरीके से होती है. लाइक अभी अभी मैंने स्पेस का एग्जाम्पल दिया. तो नेहरू रिसर्च सेंटर में गए होंगे आप लोग, प्लानिटोरियम में. वहाँ पे हमें इस तरीके से हमारा सिटिंग अरेंजमेंट रखते हैं वेयर वी कैन सी कि हाँ हमको फील होगा वी आर सिटिंग इन अ यूनिवर्स. सो दैट इज़ अ सिमुलेशन सेटअप. देन इवेल्यूएशन, वेरियस टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज, फीडबैक, इवेल्यूएशन, ये सब भी आईसीटी भी यहाँ पे भी काम कर रहा है. दिस इज द ओवरऑल वर्क वेयर ओवरऑल वेयर आईसीटी इज वर्किंग. यस आई एम गेटिंग आंसर्स. कम्युनिकेशन में इट्स अ वे टू कनेक्ट एनीवन. एक्सचेंज आइडियाज वेयर फीडबैक इज इम्पॉर्टेंट. कम्युनिकेशन में हमेशा एक चीज ध्यान रखिएगा, फीडबैक के बिना कम्युनिकेशन इज इनकम्प्लीट. नाउ लेट्स बी लिटिल बिट जनरल फॉर द यूज ऑफ आईसीटी फॉर अ रिसर्चर. सबसे पहले टू आइडेंटिफाई रिसर्च एरियाज. अब यहाँ पर मेरे ख्याल से एडुकेशन के स्टूडेंट्स ही हैं. तो अब लाइक इन माई लास्ट क्लास ऑल्सो आई आस्क यू के वॉट आर द डिफरेंट एरियाज वेयर वी कैन डू रिसर्च. कौन कौन सी एरिया में रिसर्च कर सकते हैं हम लोग. वही होता है कि आपने कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़े हैं. तो साइकोलॉजी, टेक्नोलॉजी इज देयर, फिलोसफी इज देयर. आपको रिसर्च एरियाज आइडेंटिफाई करने हैं. आपको पता ही नहीं है रिसर्च की क्या क्या एरियाज है. सपोज मुझे मैनेजमेंट के रिसर्च पे कुछ काम करना है तो मुझे मैनेजमेंट के रिसर्च एरियाज पता होगी तभी तो आई कैन स्टार्ट ना. तो हाउ टू आइडेंटिफाई, आप आइडेंटिफाई सबसे पहले करेंगे वो आप थ्रू कंप्यूटर्स ही कर सकते हैं आज की डेट में. देन लिटरेचर रिव्यू, बिकॉज इट इज़ अ वेरी इट्स अ वेरी क्विक. रात को 2 बजे भी आपको आइडेंटिफाई करना है, यू कैन आइडेंटिफाई दोज एरियाज. देन लिटरेचर सर्वे, लिटरेचर रिव्यू यू वॉन्ट टू डू वो आप
थ्रू कंप्यूटर्स यू कैन डू इट वेरी इजीली. डाटा कलेक्शन करके मैनेज करना है, और उसको इंफॉर्मेशन को, डाटा को आपको पूरे अच्छे से कलेक्टिवली एक जगह पे रखना है. रेफरेंसिंग इज देयर. रेफरेंसिंग मैंने पिछली क्लास में बताया था आपको. शेयर इंफॉर्मेशन टू डिस्टेंट प्लेसेस विद लो कॉस्ट. इंफॉर्मेशन आप पहुंचा सकते हैं इजीली. इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज फाइंड कर सकते हैं फॉर एनालिसिस पर्पस. वी कैन यूज इट फॉर सिलेक्टिंग रिसोर्सेज एंड ई जर्नल्स. सेव सर्चेस, जो आपने सर्चेस करके रखी हैं उसको सेव करने के लिए, रिकॉर्ड करने के लिए. ईमेल अलर्ट्स आप सेटअप कर सकते हैं. ये एकदम एक जनरल यूज़ है, ये सबको आना ही चाहिए. लेकिन अब हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ और डिटेल में, जहाँ पर वील टॉक ओनली अबाउट दी वेबसाइट्स एंड दी वर्क. रिसर्चर का क्या काम है, जो जहाँ के जहाँ जाकर वो अपना काम कर सकता है, और इसमें से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं. लाइक यू कैन सी फर्स्ट, आईसीटी प्रोडक्ट्स टूल्स एंड सर्विसेज फॉर रिसर्च. कौन कौन से आईसीटी के प्रोडक्ट्स हैं, कौन कौन से टूल्स हैं जिसके जरिए कर सकते हैं, और कौन कौन सी सर्विसेज मिली हुई है रिसर्चर्स को. सो लेट्स गो थ्रू दीज वन बाय वन. फर्स्ट इज सर्च इंजिन्स एंड रिसर्च पेपर्स. कहाँ कहाँ आप अपनी चीज़ें सर्च कर सकते हैं. वॉट आर द डिफरेंट एरियाज वेयर यू कैन सर्च. फर्स्ट इज गूगल स्कॉलर. आई हैव गिवन यू द एग्जाम्पल लास्ट टाइम. गूगल स्कॉलर क्या है. गूगल स्कॉलर इतनी ब्रॉडली सर्च लिटरेचर, स्कॉलरली रिसर्चेस बताता है अक्रॉस ऑल द डिसिप्लिन, एंड इट प्रोवाइड्स ऑफ ऑलमोस्ट ऑल द सोर्सेज. गूगल स्कॉलर. देन सेकेंड इज माइक्रोसॉफ्ट एकेडमिक सर्च. थ्रू दिस वी कैन फाइंड द इंफॉर्मेशन अबाउट एकेडमिक पेपर्स, ऑथर्स, कॉन्फ्रेंसेस कौन कौन सी हो रही है, जर्नल्स क्या है, और मल्टीपल सोर्सेज की क्या ऑर्गेनाइजेशन है उसका पता लगा सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट एकेडमिक सर्च के थ्रू. साइंसकेप. इनोवेशन इन एन एक्सप्लोरेशन इनोवेशन इन द एक्सप्लोरेशन ऑफ पेपर्स एंड ऑथर्स. कौन कौन सी नई चीज़ आ रही है, विच आर द न्यू डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेपर्स एंड ऑथर्स, कम अपकमिंग ऑथर्स, वो आपको साइंस एस्केप से यू कैन गेट टू नो. देन रिसर्च गेट इज देयर. रिसर्च गेट इज अ प्रोफेशनल नेटवर्क फॉर साइंटिस्ट्स एंड रिसर्चर्स. इसमें अप्रोक्सीमेट अराउंड 17 मिलियंस मेंबर्स हैं जो पूरे वर्ल्ड में हैं, जो इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, डिस्कवर करते हैं, डिस्कस करते हैं. अगर आपका रिसर्च गेट पे अकाउंट नहीं है तो आप आज ही बना लीजिए. देन देर इज अ बायो हंटर. बायो हंटर इज अ पोर्टल विथ लिटरेचर सर्च. डाटा स्टैटिस्टिक्स है वहाँ पर. रीडिंग के लिए मटीरियल है. सॉर्टिंग इज देयर. स्टोरिंग इज देयर. देर इज आइडेंटिफिकेशन. यू कैन आइडेंटिफाई द एक्सपर्ट्स ऑफ डिफरेंट फील्ड्स. एंड यू कैन देर इज अ जर्नल फाइंडर ऑल्सो. जर्नल फाइंडर क्या होता है, वेयर यू कैन फाइंड जर्नल रिलेटेड विथ योर पेपर. अब अपने पेपर से जर्नल कैसे फाइंड करेंगे. मैं तो कुछ पेपर लिख रही हूँ, मुझे कैसे पता चलेगा जर्नल फाइंड हो गया. द थिंग इज दैट आपको अपने पेपर का टाइटल लिखना पड़ता है और एब्स्ट्रैक्ट डालना पड़ता है, और वो सर्च करेगा और आपको आपसे रिलेटेड जर्नल्स आ जाएंगी कि आप कौन सी जर्नल में अपना पेपर दे सकते हैं. देन नेक्स्ट इज एकेडमिया एड्यू. इट इज़ अ प्लेटफॉर्म फॉर एकेडमिक्स टू सर्च रिसर्च पेपर्स. आप सर्च कर सकते हैं यहाँ पर. एंड देन ये जैसे मैंने आपको उस दिन खोल के दिखाया था कि आप कैसे एकेडमिया पे गए, और देर वॉज अ DOI नंबर, और DOI नंबर वाला पेपर आपने कहाँ जाके खोला. ठीक है, दो स्टूडेंट्स हु हैव अटेंडेड माई लास्ट लेक्चर, दे कैन अंडरस्टैंड. एंड में मैंने वो चीज़ एक्सप्रेस की थी कि जो पेड पेपर्स हैं, जो कुछ जर्नल्स हैं जो पेड हैं, वो पेपर्स आप कैसे ले सकते हैं. देन देर इज एन SSRN. इट इज़ अ मल्टी डिसिप्लिनरी ऑनलाइन रिपोजिटरी ऑफ स्कॉलरली रिसर्च एंड रिलेटेड मटीरियल. सोशल साइंसेज की है स्पेसिफिकली ये. देन नेक्स्ट इज डीप डाइव. इट प्रोवाइड सिंपल एंड एफोर्डेबल एक्सेस टू मिलियंस ऑफ आर्टिकल्स. जो बहुत सारे पीयर रिव्यू जर्नल्स हैं, उसका आपको आर्टिकल्स प्रोवाइड करवाती है, जो फ्री और एफोर्डेबल एक्सेस पे.
लाइक इसमें आप रीड एल्जीवियर भी है, स्प्रिंगर भी है, विली ब्लैकविल, ये सब इंक्लूडेड है इसमें। इसका भी कंटेंट आपको आराम से मिल जाएगा। विकी जैसे कुछ बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं वो कहते हैं कि हमारा काम है वो फर्स्ट काम है, तो आप यहाँ पे जाके सर्च करिए कि क्या सच में वो पहला काम है। यहाँ पे आप पता लगाइए कि क्या आपका काम ये जो आप वॉट एवर यू आर क्लेमिंग वो काम कहीं नहीं हुआ है। देन देर इज अ शेयर्ड, नेक्स्ट इज शेयर्ड डाटा सेट्स एंड कोड। तो उसमें जैसे डाटा बैंक है, तो डाटा बैंक क्या करता है, एनालिसिस एंड विजुअलाइजेशन टूल है इसके पास, जो डाटा आपका टाइम सीरीज वे में कलेक्ट कर सकता है वेराइटी ऑफ टॉपिक्स पर। बट डाटा कलेक्शन के लिए ये चीज़ें रिफर करना इज़ नॉट गुड। डाटा कलेक्शन के लिए इस चीज़ को रिफर करने का नहीं है आपको। कुछ कुछ ऐसी रिसर्चेज होती हैं जिसमें आप बहुत सारा नंबर्स दे रहे हैं और डाटा कलेक्शन जैसे सेल्स है या फोरकास्टिंग है वो आप इनकी हेल्प ले सकते हैं। दैट इज़ वहाँ पे आपको ऑथेंटिक डाटा मिल सकता है। लेकिन हम लोग के सोशल साइंसेस में, खास करके एजुकेशन में, आप बहुत ज़्यादा इसको रिफर नहीं करिएगा। देन एआई, गूगल, गूगल पीरियडिकली रिलीजेस डाटा, वो रिलीज करता है अपने रिसर्चर के हिसाब से, और कंप्यूटर साइंस डिसिप्लिन में ज़्यादा उसका उस पर फोकस है। देन देर इज जिट हब, वो ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है विच प्रोवाइड्स दिस सर्विस ऑफ गेटिंग द डेटा। ओपन साइंस फ्रेमवर्क, इट गैदर्स अ नेटवर्क ऑफ रिसर्च डॉक्यूमेंट्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, और उसका कंट्रोल सिस्टम है, और एक कोलैबोरेशन सॉफ्टवेयर भी है जिससे वो डाटा कलेक्ट कर सकता है। हाँ, ये वाला जो डाटा होगा दैट वुड बी अ सेकेंडरी डाटा। हाँ, मैनी टाइम्स प्राइमरी डाटा भी यूज होता है इसमें। देन यू कैन सी देर इज अ डाटा gov.in, एक तो यूएसए का एक ऑफिशियल डाटा पोर्टल है जो एक्सेस बहुत सारे डाटा पे एक्सेस देता है, और एक इंडिया का है data.gov.in। दिस इज data.gov.in, दिस इज फॉर इंडिया। ये इन सबसे क्वेश्चन बन सकते हैं। आप इसमें ऑड वन आउट वाला सर्च इंजन, और आपको इसमें से जो ऊपर वाला सर्च इंजन है रिसर्च पेपर्स की बात कही, तो दे कैन गिव थ्री ऑप्शंस। ये तीन ऑप्शन दे दिया उन्होंने, और एक ऑप्शन उन्होंने बाहर का दिया कि आप बताइए, जैसे पीयर इवैल्यूएशन दे दिया। तो दिस वे क्वेश्चन कैन बी मेड कि वो विच अमंग दीज इज नॉट अ सर्च इंजन फॉर रिसर्च पेपर्स। तो अच्छा, व्हेन यू स्टडी ऑल डिफरेंट सर्च इंजन्स, आप उस पर अपना अकाउंट बनाइए, देन यू विल कम टू नो। इस तरीके से आंसर्स क्रैक किए जाते हैं। तो जो डाटा डाटा डॉट जी ओ वी डॉट इन है, इट इज़ एन गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म, ओपन गवर्नमेंट डाटा प्लेटफॉर्म, OGD कहा जाता है, ओपन गवर्नमेंट डाटा, OGD प्लेटफॉर्म। दैट इज दैट दिस प्लेटफॉर्म सपोर्ट्स ओपन डाटा इनिशिएटिव फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और इसमें हमें ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताता है जिसमें डिफरेंट डाटा सेट्स, डॉक्यूमेंट, सर्विसेज, टूल्स और एप्लीकेशंस कौन कौन से हैं डाटा कलेक्शन के, जो पब्लिक यूज़ के लिए इम्पॉर्टेंट है उसकी बात करता है, और वो ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज करने के लिए सरकार इसको गवर्न करती है। सो दिस इज़ वेरी बेनिफिशियल। देन वी आर हैविंग कोड ओशन इज़ देयर, इट इज़ अ क्लाउड बेस्ड कंप्यूटेशनल प्लेटफॉर्म। क्लाउड बेस्ड मतलब उसका डाटा पूरा क्लाउड पे रहता है, सर्वर, दे आर हैविंग बिग सर्वर जहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं, डिस्कवर कर सकते हैं, और पब्लिश कोड के हिसाब से आप रन भी कर सकते हैं प्रोग्राम्स। नेक्स्ट इज पीयर इवैल्यूएशन, ओपन रिपोजिटरी है डाटा के लिए, पेपर्स के लिए। देन देर इज अ गूगल फाइनेंस ऑल्सो, जहाँ पे स्टॉक मार्केट का डाटा है, रियल टाइम अपडेटेड डाटा है, दैट मीन्स वो प्रेजेंट डाटा की बात कर रहा है। सो दीज आर द डिफरेंट साइट्स वेयर यू कैन फाइंड द डेटाबेस, और उससे आप हेल्प ले सकते हैं डाटा कलेक्शन की। तो यहाँ पर भी ICT का बहुत बड़ा यूज़ है। हो सकता है हमारी
एडुकेशन के रिसर्चेस में हम लोग डाटा कलेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन मैनेजमेंट की, साइकोलॉजी की, ये सब रिसर्चेस में डाटा कलेक्ट किया जा सकता है. नवनीत गौरव इज सेइंग डाटा कलेक्शन फेस टू फेस मोड में अधिक अच्छा होता है. ऑफ कोर्स होता है, लेकिन आपको मैं बता दूं, बहुत सारी जो बाहर की जर्नल्स हैं, दे यूज टू प्रिफर सेकेंडरी डेटा. वाई? बिकॉज सेकेंडरी डेटा इज मोर ऑथेंटिक. हमें नहीं पता कि एक्चुअली डेटा कलेक्ट किया था कि नहीं किया था, वी डोंट नो. फाइन, सो दे डोंट ट्रस्ट अनटिल एंड अनलेस इफ इट इज सपोर्टेड बाई दी रिनाउंड प्रोफेसर विच हैव एक्सेस एंड विच आर हैविंग विच यूज टू पब्लिश पेपर्स मेनी टाइम्स. तो इट्स नॉट दैट ईजी. नेक्स्ट, कनेक्ट एंड कम्युनिकेट विथ एक्सपर्ट एंड रिसर्चर्स. आप कैसे डिफरेंट रिसर्चर्स और एक्सपर्ट से कनेक्ट कर पाएंगे? तो देर इज अ वेबसाइट कॉल्ड एकेडेमिया, जो मैंने पिछली बार खोल के भी दिखाई थी. अभी हमको टाइम मिलेगा तो हम लोग खोलेंगे. देन देर इज ए लाइफ साइंस डॉट नेट. अच्छा, एकेडमिया में आप अपने आर्टिकल्स को शेयर कर सकते हैं. आर्टिकल्स आप शेयर कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं रिसर्च, और रिसर्चर्स को भी फॉलो कर सकते हैं. ये लाइफ साइंसेस, जो लाइफ साइंस डॉट नेट है, वो लाइफ साइंस के लिए स्पेसिफिक है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जहाँ पर प्रोफेशनल नेटवर्किंग होती है और शेयरिंग ऑफ नॉलेज होता है. देन देर इज ओपन साइंस फ्रेमवर्क, दैट इट गैदर्स इंफॉर्मेशन ऑफ द रिसर्च डॉक्यूमेंट्स एंड कोलैबोरेशन सॉफ्टवेयर्स की बात करता है वो. रिसर्च गेट सोशल नेटवर्क फॉर द रिसर्चर्स, रिसर्चर्स के लिए सोशल नेटवर्किंग साइट है. इट्स वेरी यूजफुल. और आप रिसर्च गेट पे मैसेजेस जो डालते हैं वो उन तक पहुंचते हैं. आप उनका प्रोफाइल अच्छे से सर्च कर सकते हैं, वहां से आप उनका ईमेल एड्रेसेस ले सकते हैं. यूजुअली आप कभी, आपका रिसर्च इंटरनेशनल लेवल का है, तब आपको इंटरनेशनल ऑथर्स से आप फाइंड कर सकते हैं. और वैसे तो आप किसी का भी नाम गूगल पे भी टाइप कर दीजिए तो यू कैन गेट द ईमेल एड्रेस एंड एवरीथिंग. आप किसी का फोन नंबर टाइप कर देंगे, आपको पूरा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा. देन देर इज एकेडमिक जॉय, शेयरिंग रिसर्च आइडियाज एंड स्टोरी इन द रिसर्च एंड इनोवेशन. वन वेबसाइट इज कॉल्ड एक्सपेरिमेंट. इट इज क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म फॉर साइंटिफिक रिसर्च. लिंक्डइन आप लोग को सब पता ही है. कनेक्ट विद द पीपल इन योर एरिया ऑफ इंटरेस्ट. और लिंक्डइन में आप बता सकते हैं आपके फर्स्ट फर्स्ट कनेक्शन, सेकेंड कनेक्शन, थर्ड कनेक्शन भी आप जान सकते हैं, जो आपसे हो सकता है 3 टाइम्स कनेक्टेड है. 3 टाइम्स इन द सेंस, लाइक आपका एक फ्रेंड है जो लिंक्डइन में है, कनेक्शन है आपका, उसके कनेक्शन के साथ वो कनेक्टेड है. तो दैट इज 3-वे लिंक कनेक्शन. तो लिंक्डइन भी बहुत अच्छी साइट्स है. देन आप लोग जरूर, जैसे यहाँ पर मैंने 10 लिखे हैं वेबसाइट्स, आप कम से कम 3 से 4 में अपना अकाउंट जरूर बनाइए. देन देर इज अ थिंकेबल, वो एक प्लेटफॉर्म है टू मोबिलाइज नॉलेज एंड फंड ब्रेक थ्रू आइडियाज. थिंकेबल पे फंड के आइडियाज भी आएंगे. देन साइंस ओपन, इट इज फ्रीली एक्सेसिबल रिसर्च नेटवर्क वेयर यू कैन शेयर एंड इवेल्युएट साइंटिफिक इंफॉर्मेशन. फाइन. एंड देन देर आर कम्युनिकेशन टूल्स, जिसमें आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं. लाइक वेब एक्स इज देयर, वेब एक्स, स्काइप इज देयर, टीम व्यूवर इज देयर, और हमें तो पता है व्हाट्सएप है. व्हाट्सएप में आपके अपने नंबर्स ही होते हैं. सो दीज आर द कम्युनिकेशन टूल्स वेर यू कैन कम्युनिकेट एंड कनेक्ट विद द एक्सपर्ट्स ऑफ द रिसर्च एंड डिफरेंट रिसर्चर्स. लेट्स मूव फॉरवर्ड. यू पीपल कैन आस्क एनी क्वेश्चन इफ यू हैव. नाउ लेट्स कम टू सम फ्री डिजिटल लाइब्रेरीज. जस्ट अ मिनट.
What are the three different digital libraries? First, National Digital Library of India. दिस ये HRD है, जो हम लोगों का मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट इंडिया के अंडर प्रोजेक्ट में आती है. इसका मेन पर्पस क्या है? सेवरल नेशनल और इंटरनेशनल डिजिटल लाइब्रेरीज है, उसकी एक सिंगल पोर्टल बनाना है. और NDL प्रोवाइड फ्री एक्सेस टू मेनी बुक्स इन इंग्लिश एंड इंडियन लैंग्वेजेस. काफ़ी बुक्स का फ्री एक्सेस भी है. देन देर आर इंटरनेट आर्काइव्स. इट इज़ ए नॉन प्रॉफिट लाइब्रेरी ऑफ मिलियंस ऑफ फ्री बुक्स, मूवी, सॉफ्टवेयर. बट आप लोग देखेंगे सारी यहाँ पे फ्री बुक्स होती वो मिलेगी. देन मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक और चीज़ लॉन्च की है, नेशनल रिपोजिटरी ऑफ ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेस, NROER. ये क्वेश्चन आ सकता है आपके, एक क्वेश्चन आ सकता है, NROER किसका फुल फॉर्म है. अब जब हमको ये चीज़ वी नो के एन वी आर टॉकिंग अबाउट NROER, तब हमें पता है कि ये इसका है. लेकिन जब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन सामने आ जाते हैं तब हम लोग पता नहीं लगा सकते. तब हम लोग, हमें OER पता है कि ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेस होता है, बट आप NR में बहुत सारे मीनिंग सोचने लगते हैं. तो ये वन क्वेश्चन कैन बी देयर रिलेटेड विद दिस. देन देर आर ओपन लाइब्रेरीज. ओपन लाइब्रेरी में क्या है? पब्लिश्ड वर्क है, वर्क्स ऑफ ह्यूमन काइंड अवेलेबल टू एवरी वन इन द वर्ल्ड. बहुत स्कोप है, एम्बिशन है, जहाँ पे लोग अपना काम पब्लिश भी करवा सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं लोग यहाँ पर अपने काम के साथ. देन देर इज ए मैनी बुक्स नाम से है, जो फ्री ई बुक्स देता है. अब यहाँ पर चीज़ें फ्री जो है ऑलरेडी वो ही होगा, गेट फ्री बुक्स, ये सब जो फ्री है वो होगा. लेकिन एक और वेबसाइट है जहाँ पे पेड बुक्स भी मिलती हैं. अब मैं आपको बताती हूँ वो कौन सी वेबसाइट है. उसका डोमेन चेंज होता रहता है. लेट मी कम टू दैट पॉइंट. आई होप यू कैन सी द स्क्रीन. आप कोई भी चैट बॉक्स में बुक का नाम लिख के रखिए. कोई महंगी किताब हो तो अच्छा रहेगा, जिसका हम लोग कोशिश कर सकते हैं मिलेगी कि नहीं मिलेगी. लेट्स सर्च इट. यस वी गॉट इट. दिस इज जेड लिब. ये जो वेबसाइट है, ये इसका डोमेन चेंज होता रहता है. जब मैंने सबसे फर्स्ट टाइम इसको लॉगिन किया था, आज से 6 साल पहले, इसका नाम था बुक्स, BOOKZZZ. अब इसका नाम चेंज हो गया. अब इसमें देखिए, जो मैं अभी आपको इतनी देर से वेबसाइट्स वगैरह बता रही हूँ, दिस इज री एप्लीकेशन ऑफ रिसर्च ICT, जो रियल एप्लीकेशन है. लेकिन इसका क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, बिकॉज हम लोग कुछ चोरी की बात कर रहे हैं. इसमें इतनी सारी बुक्स हैं. आप कोई भी बुक का नाम लीजिए जो आपको नहीं मिल रही है, हम इसमें बुक में ढूंढ के देखते हैं कि मिलेगी कि नहीं मिलेगी. बुक का नाम बताइए, कोई भी, एनीवन, कोई बुक का नाम बताइए जो आप सर्च करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं. ऑनलाइन खरीदी है कोई किताब आपने, वो बताइए. ये सब बुक्स आपको कहीं मिलेंगी नहीं इस तरीके से. स्टीफन हॉकिंग्स ब्लैक होल्स, ये आप अमेजोन पे टाइप करिए, यू विल गेट टू नो द प्राइस ऑफ दिस थिंग. आप कोई भी वेबसाइट पे जाइए, सब आपको फ्री नहीं मिलेगा. यहाँ पे सारी फ्री किताबें हैं. ये सब तो है ही. आपको अपनी एरिया की, आप, आई होप किसी ने नाम लिखा होगा किताब का. लेट मी सी. किवीज इनोवेशन साइंस टीचिंग बाय राधा मोहन.
लेट्स चेक इट, इंडियन है ये, आई होप आई विल गेट इट। लोकेश कॉल, लोकेश कॉल मेरे पास रखी है, लोकेश कॉल इज वेरी नाइस बुक, फॉरेन ऑथर्स की। बच्चों बताओ थोड़ी, फॉरेन ऑथर्स की हमें चाहिए, ये इंटरनेशनल वेबसाइट है। रिसर्च मेथडोलॉजी बहुत मिल जाएगी आपको। लेट्स फाइंड लोकेश कॉल आल्सो। लोकेश, लोकेश कॉल खरीद लीजिए, कुछ की कुछ किताबें खरीदना जरूरी है। नो, वी आर सर्चिंग। थोड़ा कुछ इंटरनेशनल लेवल की किताब बताइए। हाउ वी थिंक, बहुत सारी किताब मिल जाएगी हाउ वी थिंक पे। ये किताबें आप लोग को, या तो कितनी सारी किताबें हैं जो आपको अमेजोन से मंगवा सकते हैं, और कितनी तो इंडिया में आ भी नहीं सकती हैं, उन वो सारी किताबें आप यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपका रिसर्च का टॉपिक थोड़ा यूनिक है तो आपको उस पे कंटेंट चाहिए होगा, लाइक जस्ट अ मिनट, इस पर कोई बुक है ही नहीं, ठीक है, इस पे टेक्स्ट है। देखिए टेक्स्ट, ये टेक्स्ट जो है वेट अ मिनट, यस, देखिए स्टूडेंट एंगेजमेंट पे आ गया, इमोशनल पे आ गया, एन आर्टिकल्स फुल टेक्स्ट सर्च। आई होप आई एम क्लिक द राइट बटन, यस, ये देखिए इस पे कितने सारे रिसर्च पेपर्स आ गए इसी टॉपिक पे जो आप सर्च कर रहे हैं। फाइन, ये आपको एक साथ यहाँ पे डाउनलोडेबल फॉर्म में मिल जाएगा, आपको किसी से मांगना नहीं है, किसी से रिक्वेस्ट नहीं करना है, रिसर्च गेट पे आपको रिक्वेस्ट करनी पड़ती है तब मिलता है। फाइन, सो ओके, यस दिस इज वेरी गुड, रिचार्ड्स एंड रॉजर्स की, और भी बहुत सारे इंटरनेशनल, और भी बहुत सारे इंटरनेशनल ऑथर्स की किताबें हैं जो यहाँ पे आराम से मिल जाएंगी। इट्स वेरी इजी टू सर्च। जस्ट अ मिनट, सो दिस वोंट कम इन एज ए ऑप्शन, क्योंकि डोमेन चेंज होता रहता है, दिस इज नॉट अ लीगल वेबसाइट, लेकिन रिसर्चर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। यस वी गॉट दिस थिंग, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की है, जैक रिचर्ड्स सी, उसके जितने भी एडिशंस होंगे सब मिल जाएंगे। 2001, ये 1986 का है, सी लैंग्वेज टीचिंग पे स्पेसिफिक होकर है। सो ये दिस दिस सी दिस 2014 का लैंग्वेज टीचिंग पे, सो यू कैन गेट इट दिस बुक, जो भी रिवीजन आप लोग चाह रहे हैं वो मिल जाएगा आराम से। ये बुक आपको कहीं कहीं वेबसाइट पे, कोई वेबसाइट पे नहीं मिलेंगी। कमिंग टू द प्रेजेंटेशन, लेट्स देन, देर आर सिमुलेशन लैब एंड प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, हाउ दोज थिंग्स वर्क। फर्स्ट इज योर वर्चुअल लैब, जहाँ पर मिनिस्ट्री, जो वर्चुअल लैब्स है वो हमारी मिनिस्ट्री है, एचआरडीसी, एचआरडी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर
नेशनल मिशन ऑफ एजुकेशन थ्रू आईसीटी के अंडर एक इनिशिएटिव है। फाइन, एक और आपका क्वेश्चन बन गया, नेशनल मिशन ऑन एजुकेशन थ्रू इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत में मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ने एक इनिशिएटिव किया है, वो कौन सा इनिशिएटिव है? वो वर्चुअल लैब्स का इनिशिएटिव है। फाइन, ये 12 पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स है, उसमें आईआईटी दिल्ली उसको कोऑर्डिनेट करता है, और आईसीटी बेस्ड एजुकेशन का एक बहुत बड़ा पैराडाइम शिफ्ट है, जहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि रिमोट एक्सपेरिमेंटेशन की बात करें, मतलब यहीं पे बैठे बैठे हम लोग दूसरे कहाँ एक्सपेरिमेंटेशन हो रहा है उसकी बात कर सकते हैं। देन देर आर लैब सूट, जो जो कि स्टॉक्स की बात कर रहा है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट की बात कर रहा है, ट्रेड इन और उन सब की वर्चुअल बात कर रहा है। देन लाइव टेक्नोलॉजीज लैब मैनेजमेंट टूल भी एक है, लाइव लैब स्पेस। फाइन, वो आपको एक्सपेरिमेंट प्लान करना है, रेप्लिकेट करना है रिजल्ट्स को, और रिसर्च पेपर्स जनरेट करने में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। और भी बहुत सॉफ्टवेयर है जिनकी ट्रेनिंग अलग से होती है। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अब हमको रिसर्च, हमने तो काम किया, सर्च कर दिया, सब कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें सर्च कर लिए, लेकिन अब हमें लिखना है। तो साइटेशन स्टाइल्स के लिए सॉफ्टवेयर होते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, गूगल स्कॉलर पे भी अच्छे से होता है। देन वी आर हैविंग पेपर्स के लिए, पेपर्स वाला जो है वो आपको कलेक्ट कर सकता है आपके लिए मटेरियल, रिसर्च मटेरियल, जिस टॉपिक से आप ज़्यादा घुल मिलना चाहते हैं वो टॉपिक से रिलेटेड आपके लिए पेपर्स एक साथ कलेक्ट कर लेगा। देन जोरेटो से, जोटेरो सॉरी, जोटेरो से आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, इसमें साइटेशन भी हो सकता है, और अपने रिसर्च रिसोर्सेज ढूंढ भी सकते हैं। देन देर इज़ ए टाइप राइट सॉफ्टवेयर, टाइप राइट, दिस इज नॉट टाइपिंग, टाइप राइट सॉफ्टवेयर है जो कोलैबोरेटिव राइटिंग एनवायरनमेंट देता है, बट आप लोग टाइपिंग तो एटलीस्ट अपने आप ही करनी चाहिए, तो टाइपिंग भी आप लोग बोल बोल के करेंगे इट्स नॉट गुड। देन देर इज़ अ साइंस ओपन, इट इज़ फ्रीली एक्सेसिबल रिसर्च नेटवर्क, जहाँ पे हम लोग शेयर करते हैं, इवेल्यूएट करते हैं साइंटिफिक इंफॉर्मेशन। देन देर इज अ लेटेक्स, लेटेक्स जो सॉफ्टवेयर है वो भी बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, जहाँ पे आप अपना कंटेंट डालिए और आप बताइए आपको किस फॉर्मेट में चाहिए, जैसे लाइक एपीए, तो एपीए फॉर्मेट में वो साइटेशन आपको करके देगा, रेफरेंसेस करके देगा, टेबल नंबर ऑटोमेटिक सब लगा के देगा, तो जो रिसर्च स्कॉलर की एक मजदूरी वाला काम है वो पूरा वो करके देगा। तो जैसे आज की डेट में मैंने अपनी थेसिस में कुछ 300-400 रेफरेंसेस डाले हैं, और एक भी रेफरेंसेस मैंने टाइप नहीं किया है, रेफरेंसेस मैंने अपने आप ले लिए। लेटेक्स से अगर मैं करती, क्योंकि अब लेटेक्स अभी अभी नया है, तो मैंने जो काम कर लिया उसको मुझे लेटेक्स में कन्वर्ट करना इज नॉट गुड, बट इफ़ आई डू न्यू वर्क ऑन लेटेक्स आई जस्ट हैव टू मेंशन द स्टाइल, एपीए करेंगे वो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर से ढूंढ लेगा और वो रेफरेंसिंग कर लेगा, वो आपका साइटेशन इन टेक्स्ट है क्या है वो भी आपका कर देगा, जहाँ मिस्टेक करेंगे वो भी आपको बताएगा। तो लेटेक्स आप लोग ज़रूर सीखिएगा, जो नए रिसर्च स्कॉलर हैं वो तो ज़रूर सीखिए, और जो पहले से रिसर्च कर चुके हैं आप लोग भी सीखिए, और अपने पेपर्स उस पे टाइप करना स्टार्ट करिए। अब आईसीटी पे कहाँ हमारा स्पॉन्सर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उस पे 2 मिनट चर्चा कर लेते हैं। बहुत पीछे है हम लोग की कंट्री इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करें तो, और ये रिपोर्ट कौन देता है? इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन देता है। ये एक और क्वेश्चन आपके पास आ गया, फाइन, एक और क्वेश्चन आ गया। अब हमारा जो नेशनल मिशन ऑफ एन एजुकेशन थ्रू आईसीटी, एक और क्वेश्चन आ गया, फुल फॉर्म नेशनल मिशन आप आराम से लगा सकते हैं, एजुकेशन की बात करें एजुकेशन का आएगा ही वर्ड, थ्रू आईसीटी, ठीक है, उसका गवर्नमेंट का मेजर इनिशिएटिव है, ठीक है, ताकि वो आईसीटी हाई क्वालिटी वे में हमको सबको पहुंचा सके, फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचा सके सारे लर्नर्स को। देन वर्चुअल लैब्स का क्रिएट किया, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, वर्चुअल कॉन्फ्रेंस टूल्स हैं, टॉक टू टीचर प्रोग्राम होता है, नॉन इन्वेसिव ब्लड ग्लूकोमीटर, ये सब उसके प्रोग्राम्स है, ठीक है। नाउ वी हैविंग 5 मिनट्स, लेट्स डिस्कस ऑन एमसीक्यूज। हम एमसीक्यूज तो बहुत डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन एमसीक्यूज कैसे फाइंड करते हैं उसके बारे में आई विल टॉक फॉर फ्यू मिनट्स, देन वी एंड द सेशन। कुछ मैंने ऐसे ही वेबसाइट्स खोल के रखी है,
I just typed this thing MCQ on ICT in research. हमें जितने ज़्यादा क्वेश्चन मिल सके हमें प्रैक्टिस करना चाहिए, इररिस्पेक्टिव वो कौन सा वेबसाइट है, ठीक है. एमसीक्यू ऑन आईसीटी इन रिसर्च, तो हमें कुछ मिल गए, मैंने देखे भी नहीं अभी खोल के, बट इस तरीके से यू कैन गो थ्रू द क्वेश्चंस. काफ़ी जगह पे आंसर्स भी होते हैं. अब मैं उसको अलग से आप लोग के लिए टाइप करूँ तो ये रैम, ये सब क्वेश्चन तो आएगा ही, ये तो आपको आना चाहिए. रैम इज़ प्लेस्ड ऑन मदरबोर्ड, ये सब बेसिक, बहुत बेसिक चीज़ें हैं और बहुत सालों से, नहीं नहीं करके 15 सालों से ये सब क्वेश्चन बेसिक है आ रहे हैं, ठीक है. अब ये आजकल ये स्टेटमेंट और वैसे क्वेश्चंस भी आते हैं, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू इस तरीके से, तो आपको उनका नॉलेज, ये कंप्यूटर से रिलेटेड डायरेक्टली क्वेश्चंस, इनका आपको अच्छे से रखना है. कैचे मेमोरी क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है, तो उसका ज्ञान अच्छे से होना चाहिए. अब मैक्सिमम आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस भरे होते हैं. विच वन, सी विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ वेब ब्राउजर, तो आप लोगों को तो बस क्रोम आपने पढ़ा होगा, क्रोम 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 हमें आता है, गूगल क्रोम हमें आता है, फायरफॉक्स होता है, फेसबुक नहीं होता है, सफारी हमने यूज़ नहीं किया तो हमें पता नहीं है क्या होगा. इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पे लोग फंसते हैं. यूआरएल, ये देखिए कितने मिलते जुलते हैं क्वेश्चंस. यूनिफॉर्म रिसर्च रिसोर्स लोकेटर, ये काफ़ी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है जो बेसिक है, जो बहुत सालों से आ रहे हैं. तो ये स्टेटमेंट बहुत अच्छा दिया हुआ है इन्होंने. तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों को कम से कम जो भी वेबसाइट से क्वेश्चन मिल रहा है हर टॉपिक पे, कम से कम एक टॉपिक पे 100 क्वेश्चंस तैयारी करिए. 100 क्वेश्चन की आप एक टॉपिक पे तैयारी करेंगे तब आपके एग्जाम में वो 5 आएंगे और 5 के 5 आप कर सकते हैं. सी दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, ये देखिए मैच लिस्ट. इसमें से अगर आपको एक भी पता है, फाइन, एक भी आपको पता है तो आप उसका बहुत अच्छे से आंसर कर सकते हैं. जैसे जैसे यूआरएल है, देखिए हमें यूआरएल का अगर पता है कि यूआरएल क्या होता है, टेक्स्ट यूज होता है, वेब ब्राउजर यूज करते हैं ताकि वेब एड्रेस जान सके. ये जैसे ये यूआरएल, हम लोगों को URL भेजो, तो आपको पता है कि C का 4 है, तो आप देखिए C का 4 इन दोनों में है, सेकेंड और थर्ड में, तो इसमें से एक आंसर हो सकता है. तो इसमें ये सेकेंड है वो तो पक्का होगा ही. अब आपको चेक करना है B का 1 है कि 3 है, ठीक है. B का 1 है या 3 है, देखिए फाइबर ऑप्टिक केबल क्या होता है, मेक यूज ऑफ लाइट पल्सिस टू ट्रांसमिट डेटा, ये दिस इज करेक्ट आंसर. मोस्ट अप्रोप्रिएट टू कनेक्ट कंप्यूटर्स इन स्मॉल बिल्डिंग, वो नहीं है, वो यूटीपी केबल का आंसर है या वो वीओपी का आंसर होगा, आई डोंट नो. फाइन, सो दिस वे यू कैन फाइंड द करेक्ट आंसर्स. सी ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं आप लोग के. जो डिस्ट्रीब्यूटिंग साउंड फाइल्स, MP3 हमें पता है, वेव फाइल हमें पता है ये होती है, तो इसका यही आंसर होगा क्योंकि VMA ये सब हमें पता ही है कि ये फाइल्स हो के. MIDE हो सकता है, हमें नहीं पता हो. तो दिस वे फाइंड मोर एंड मोर क्वेश्चंस. क्वेश्चंस और आंसर्स पे तो आपको सेल्फ स्टडी करनी होगी. देखिए कितने सारे इसी एक ही वेबसाइट पे क्वेश्चंस हैं. सी देर आर डिफरेंट वेबसाइट्स, कितनी मैंने खाली 3 खोल के रखा है. ये लैन वैन ये सब तो क्वेश्चन आने वाला ही है, ये तो आएगा ही, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए आप लोग. लेकिन ये ABC वाले इस तरीके से आ गए तो परेशान हो जाओगे. इसके लिए थोड़ा डिटेल स्टडी करिए. और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं फ्री में, आप लोगों को टेक्स्ट बुक्स देती हैं और उन पे वर्क करिए. एंड बहुत अच्छे से आप लोग कर सकेंगे इफ़ यू वर्क ऑन दोज थिंग्स. URL क्वेश्चन इज रिपीटेड क्वेश्चन इन UGC नेट, यस इट कैन कम, फाइन. So, I hope you people got the points. Simulation, एक बच्चा पूछ रहा है गणेश, गीतांश इज आस्किंग प्लीज सिमुलेशन मीनिंग रिपीट करना. सिमुलेशन बेसिकली एनीथिंग विच कैन बी आर्टिफिशियली डन, उसको आर्टिफिशियली प्रेजेंट किया गया है, फाइन.
उसको एक नकली वे में आपके सामने दिखाया गया है, जैसे जो वर्चुअल लैब्स में यही होता है, असली में चीज नहीं होती है, आपको सामने दिखाई जो जा रही है उसका वो रूप दिखाया जा रहा है, लेकिन एक्चुअली वो चीज नहीं है। तो सिमुलेशन के थ्रू बहुत सारी चीजें सिखाई जा सकती है जहां तक हम लोग पहुंच नहीं सकते। और जैसे स्पेस का एक्सपीरियंस आपको देखना है, स्पेस में कैसा एक्सपीरियंस होता है, तो सिमुलेशन लैब से किया जा सकता है वो। सो आई होप आई एम एबल इनफ टू क्लैरिफाई दिस पॉइंट्स रिलेटेड विथ रिसर्च, और एनी अदर क्वेश्चन यू कैन आस्क।